तो है आराम से। भैया का उठता ही नहीं ला रहा, अगर बाइक को बिठाया तो उठता ही नहीं ला रहा है। 2 आदमी बैठा रहने से तो खत्म हो गया। ये हम जा रहे हैं घनी अंधेरे में। हाँ, बड़ा तूफान आ रहा है वैसे। ओ बिजली मारा है, यहाँ पर बहुत तूफान आने की संभावना है। संकेत है। संकेत नहीं है, संभावना है। संकेत होने से कोई बोला होगा ना।